ये बॉट का होम थिएटर है। आज को इसका साउंड टेस्ट करेंगे, बेस टेस्ट नहीं करेंगे। और ये इसका बेस का वायर मैं निकाल दिया हूँ, कॉर्ड देख सकते गाइस। और अभी हम लोग चेक करने वाले हैं इसका साउंड टेस्ट। चलिए शुरू करते हैं। काफ़ी क्लियर आवाज़ है गाइस इस बॉट का। चलिए और एक बार फिर से शुरू करते हैं। एकदम मस्त आवाज़ है गाइस, एकदम पूरा क्लियर आवाज़ निकाल रहा है ये बॉट का साउंड बार। इसका सिर्फ बेस खुला हुआ है गाइस। आप लोग फेक वीडियो नहीं है, देख सकते हैं आप लोग बेस का तार कॉर्ड झका हुआ है यहाँ पर, देख सकते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब।